أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. قبل صد احترام معزز و مکرم حاضرین گرامی و سامعین محترم، جیسا کہ والدین کے حقوق ہیں اولاد پر، اور اولاد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے والدین کا عزت و احترام، ان کے ساتھ محبت، ان کے لیے ایثار اور قربانی، یہ اولاد کے لیے لازمی ہے، اور اسلام نے والدین کے مقام و مرتبہ کے حوالے سے بہت زیادہ تاکید فرمائی ہے، جس پر اس سے پہلے جمعہ کے موقع پر گفتگو کی جا چکی ہے. تو اسی طرح والدین کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنی اولاد کی بھی اچھی تربیت کرے. والدین پر جو ذمہ داریاں اولاد سے متعلق بنتی ہیں، گویا کہ جو اولاد کے حقوق ہیں، اس سلسلے میں بھی والدین کو اسلام نے مکمل رہنمائی مہیا کی ہے. اور یہ جو آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس میں اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اپنے آپ کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو ایک انسان کا پورا گھرانہ اس کے لیے ایک درخت کی حیثیت رکھتا ہے، اور یہ شخص اس درخت کے مالی اور اس کی دیکھ بھال کرنے والے کی حیثیت رکھتا ہے. اور خاص طور پر یہ جو بچے، یہ اولاد، یہ ایک ننا منا اور معصوم سا پودا ہے، جس کو ہر طرح کے نقصانات سے بچانے کے لیے والدین کو اپنی پوری ذمہ داری ادا کرنی ہوتی ہے. ایک مالی، ایک پودے کی دیکھ بھال کے لیے وہ جتنا فکر مند رہتا ہے، رات سوتے ہوئے بھی اسے یہ ہوتا ہے کہ کل میں نے اپنے فلاں فلاں پودے کو دیکھنا ہے، اور اس کے متعلق وہ رات کو پلاننگ کر کے سوتا ہے. پھر اگلے دن جب وہ اپنے کھیت میں یا باغ میں جاتا ہے، تو وہاں جا کے وہ دیکھتا ہے، اور ان کی جو حالت ہوتی ہے ان پر بڑی گہری نظر رکھتا ہے، اور بڑی گہری نظر کے ساتھ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اچھا، اس کو اب کس چیز کی ضرورت ہے، اور میں نے اس کو کس طریقے سے دیکھ بھال اس کی کرنی ہے. وہ اپنی پوری محنت کرتا ہے، پوری مشقت کرتا ہے، اور اپنا پورا وقت اس کو دیتا ہے. والدین وہ دنیا کے اندر اپنی دیگر ذمہ داریاں جہاں ادا کر رہے ہوتے ہیں، اگر ان کی توجہ ساری کی ساری اپنے روزگار کمانے اور معاش کے حصول کی طرف ہے، اور اپنے ان پودوں کی طرف وہ توجہ نہیں دیتے، اپنے ان معصوموں کی طرف وہ توجہ نہیں دیتے، تو گویا کہ انہوں نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی. ایک طرف تو وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اچھا کمائیں، اچھا روزگار ہو، میرے پاس مال و دولت ہو، جس کے ذریعے سے میں اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت اور اچھی پرورش کروں، اور انہیں اچھے رہن سہن کا، اچھے کھانے پینے کا، اچھا پہننے کا ان کا انتظام کروں. لیکن ساتھ اگر ان کی وہ تربیت جو جس کو آپ اچھی جگہ پہ رکھنا چاہتے ہیں، جس کو آپ اچھے لباس میں دیکھنا چاہتے ہیں، جس کو آپ اچھا کھلانا اور پلانا چاہتے ہیں،
अगर उसके अंदर इंसानियत नहीं है, वो फलदार दरख्त नहीं बनता है और इसकी तरफ आपकी तवज्जो नहीं है, तो गोया ज़िम्मेदारी अदा नहीं की गई। इस्लाम ने बच्चे की वलादत से पहले ही, इससे पहले के जुमे में मैंने अर्ज़ किया था कि ख़ास तौर पर जब मियाँ बीवी प्लान करते हैं और बच्चे की वलादत के लिए वो मुबाशरत का एक मरहला होता है, तो इस्लाम ने उसके लिए बड़ी रहनुमाई की है और उस वक्त के लिए भी दुआएं सिखाई हैं कि उस वक्त भी महज एक जानवर की तरह कोई महज ख्वाहिशानी अपनी ख्वाहिशात पूरी करना और ख्वाहिश नफ्स के लिए ही इस अमल को करना नहीं, बल्कि इसमें अल्लाह जल्ला शानहू की जो तदबीर है इस कायनात को बसाने की और एक अच्छा इस ज़मीन पर मुआशरा कायम करने की, तो उसके लिए ज़रूरी है कि उस वक्त भी उनकी तवज्जो अल्लाह जल्ला शानहू की तरफ हो और अल्लाह से मांग रहे हों कि अल्लाह इसमें हमारे लिए खैर फरमाना। और उसके लिए भी शरीयत ने जो दुआ सिखाई है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तालीम की है कि उस मौका पर भी वो ये दुआ करें कि या अल्लाह हमें इसके हर तरह के शर से महफूज रखना, शैतान के हर तरह के शर से हमें भी महफूज रखना और इसी तरीके से हमारी औलाद को भी या अल्लाह तू शैतान के शर से महफूज रखना। ये बाकायदा ये दुआ करें जिसके लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा तालीम दी है। फिर इसी तरीके से वो मरहला है जबकि बच्चे की परवरिश हो रही है, बच्चे की जो है वो प्रेगनेंसी के बाद माँ के बतन में है, तो उस वक्त भी एक माँ की अच्छी सोच होनी चाहिए, उसकी अच्छी सरगर्मियाँ होनी चाहिए, उसकी अच्छी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए। अगर वो नेकी की तरफ, दीनदारी की तरफ, खैर की तरफ उसका रुझान रहता है तो उसके बराह रास्त असरात बच्चे पर पड़ते हैं। अभी आज की मेडिकल ने इसको साबित किया है और जिसके लिए कौमें प्लानिंग करती हैं और माओं को एक अच्छा माहौल दिया जाता है और इसी तरीके से उनको अच्छी मसरूफियात बताई जाती हैं, तो इस्लाम ने जो उनकी अच्छी मसरूफियात माँ की बताई हैं, एक तो ये कि उसको घर के अंदर एक अच्छा माहौल मिलना चाहिए, यानी उसे किसी तरह की ऐसी घर के अंदर कोई ऐसा नहीं कि तंज व तशनीद का सामना हो, कहीं उसको किसी तरह के ऐसे जो है वो माहौल की घुटन उसके लिए रखी जाए कि जहाँ उस पर हर तरह का दूसरों की तरफ से जो है वो उन्हें सख्ती का सामना करना पड़ता हो। नहीं, एक बीवी के हैसियत से ज़ाहिर है उसके जो हकूक़ हैं वो उस पर इंशाअल्लाह अज़ीज़ बाद के मरहले में तफसील से बयान किया जाएगा, लेकिन यह है कि उस वक्त बच्चे की परवरिश के नुक्ता नज़र से भी, एक अच्छे बच्चे की पैदाइश के नुक्ता नज़र से भी, यानी जो बीवी के अपने हकूक़ हैं वो तो हैं, लेकिन यहाँ जो अल्लाह जल्ला शानहू ने उसके बतन से एक फ़र्द की अल्लाह ताला ने तश्कील फरमानी है, तो उसके लिए भी ज़रूरी है कि उसको एक अच्छा माहौल मिले, अच्छी खुराक उसको दी जाए और उसकी खुराक का अच्छा अहतमाम किया जाए और साथ ही साथ वो अल्लाह जल्ला शानहू की याद की तरफ मुतवज्जे रहे। आज ये जो कार्टूनों के साथ मोबाइल के अंदर ख्वातीन खेलती रहती हैं, ऐसे ज़माने में घर के अंदर टेलीविज़न की स्क्रीन पर मुख्तलिफ कार्टून चल रहे होते हैं, बड़े नाउज़ुबिल्ला फोहश किस्म के प्रोग्रामात चल रहे होते हैं घरों के अंदर, बसा औकात फोहश किस्म की या इसी तरीके से बेमकसद किस्म की तस्वीरें लटकाई हुई होती हैं, तो ये चीज़ें ऐसी हैं कि जिनसे फिर वो मनफी असरात पड़ते हैं। जबकि इस मौका पर शरीयत इस्लामिया हमें सिखाती है कि अल्लाह जल्ला शानहू की याद की तरफ, उसके ज़िक्र की तरफ, उससे दुआएं करने की तरफ उस खातून की तवज्जो रहनी चाहिए जो आने वाले कुछ ही अरसे में एक बच्चे की माँ बनने वाली है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने सारे रुझानात, उसकी तवज्जो, वो अपने घर के जो भी ज़रूरी काम काज हैं उनसे फारिग होने के बाद एक तो अपनी मुनासिब अच्छी खुराक, अच्छी खुराक से मुराद ये नहीं है जो आजकल हमारे यहाँ जो फ़ास्ट फूड की शक्ल में जो चीज़ें निकल आई हैं, तो इनसे इनकी बजाय अच्छी खालिस किस्म की खुराक का अहतमाम रखे और उसमें फिर इंसानी रूहानियत के लिए खालिस ये है कि उसकी अपनी तवज्जो अल्लाह की तरफ रहे। पांच वक्त की नमाज का वो बहुत अच्छे तरीके से अहतमाम करे। ज़ाहिर है इस अरसे में उसके लिए कोई नापाकी के अयाम आने वाले नहीं हैं, तो लिहाजा उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपनी पूरी तवज्जो अपनी पाँच वक्त की नमाज, अल्लाह जल्ला शानहू का ज़िक्र, तस्बीह और अल्लाह ताला से दुआ करती रहे। और ये ज़िम्मेदारी सिर्फ माँ की ही नहीं बनते, वालिद की भी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो अपनी पूरी तवज्जो अल्लाह जल्ला शानहू की तरफ रखे कि अल्लाह जिस तरीके से
वही हम किसान की मिसाल देंगे, वो बीज ज़मीन के अंदर जब डाल के आ जाता है तो फिर उसे ये होता है कि ये किस तरह की फसल तैयार होगी, और जो ही उसकी कोई कोंपलें निकलती हैं वो बड़ा खुश भी होता है, फिर उनकी हिफाजत के लिए वो पूरी तदबीर करता है। इसी तरह यहाँ वालदैन दोनों की ज़िम्मेदारी बनती है कि अल्लाह जल्ला शानहु से दुआ करते रहें कि ऐ अल्लाह तू जो कुछ हमें अता फरमाने वाला है या अल्लाह उसे नेक और साले बनाना। इससे पहले के जुमे में अम्बिया अलैहिस्सलाम की दुआएँ जिक्र की गई थी, रब्बी हबली मिनस्सालिहीन, कि अल्लाह हमें नेक और साले औलाद अता फरमाना, या अल्लाह हमें अच्छी और नेक औलाद अता फरमाना। और फिर अम्बिया को अल्लाह जल्ला शानहु ने जो औलादें अता फरमाई, ख़ास तौर पर सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ये दुआ है, तो आपकी औलाद से अल्लाह जल्ला शानहु ने 10,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम मबूस फरमाए। जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद से अल्लाह जल्ला शानहु ने बनी इसराइल में 10,000 अम्बिया अलैहिस्सलाम मबूस फरमाए, और बनी इस्माईल से फिर एक ही नबी जो मेरे और आपके आका सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन सरताजुल रुसुल इमामुल अंबिया खत्मुल मर्तबत खत्मुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से अल्लाह जल्ला शानहु ने बनी इस्माईल से एक ही पैगंबर आए, और वो जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो वालदैन की दुआएँ अपनी औलाद के लिए और अच्छी और साले औलाद के लिए, वालदैन का अल्लाह जल्ला शानहु से दुआ करना ये बड़ी अहमियत रखता है, और इसके लिए पूरी प्लानिंग करनी चाहिए कि मेरे घर का माहौल कैसा है। मेरे घर के अंदर मैं कार्टून, ड्रामे, नावल और फिल्में और इस तरह की बेहुदा और लगव किस्म की चीज़ें, फहाशी और उरियानी पे मबनी ऐसी कोई तस्वीर और ऐसा कोई माहौल नहीं होना चाहिए। फिर नाऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, मुसलमान को तो अपनी ज़ुबान वैसे भी महफूज रखने और अच्छे कलिमात अपनी ज़ुबान से कहने की तालीम दी गई है, इसकी ज़ुबान बड़ी पाक साफ़ और सुथरी ज़ुबान होनी चाहिए। और मुसलमान के मुतालिक तो बड़ा ये खूबसूरत शेर है कि ज़ुबान पाक रख अपनी के तिलमीज़ रहमानी है तू, ज़ुबान पाक रख अपनी के तिलमीज़ रहमानी है तू, हो ना जाए देखना तेरी सदा बे आबरू। एक मुसलमान अल्लाह जल्ला शानहू का तिलमीज़ और शागिर्द की हैसियत रखता है। अल्लाह ताला सूरह रहमान में फरमाते हैं, अर्रहमान अल्लमल कुरआन। एक मुसलमान जब कुरान मजीद पढ़ता है तो उसकी निस्बत अल्लाह जल्ला शानहु के शागिर्द की होने की हैसियत से एक मजबूत के चल अपने उस्ताद से सीखा, फिर उसने अपने उस्ताद से सीखा, उन उस्ताद साहब ने अपने उस्ताद साहब से सीखा, चलते चलते सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह तआला मजमाइन का सिलसिला आता है। सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह तआला मजमाइन ने हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पे अल्लाह जल्ला शानहु ने अपने कलाम को इल्का किया, और जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। तो ये निस्बत तो मुसलमान को तो हर वो अपनी ज़ुबान से जब वो कुरान मजीद पढ़ता है, तो इसी तरफ यहाँ शायर का इशारा है कि ज़ुबान पाक रख अपनी के तिलमीज़ रहमानी है तू, अपनी ज़ुबान से बड़ा सोच समझ के तोल तोल के एक एक जुमला बोलना चाहिए। एक मुसलमान को हमेशा अच्छी बात कहे, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान के लिए ये लाजमी है कि वो जब भी बोले अच्छी बात बोले वरना खामोश रहे, और एक आदमी के लिए इसमें बड़ी खैर है कि वो अपनी ज़ुबान को बंद रखे, अपना अपनी ज़ुबान से कुछ ना बोले, जब बोले तो अच्छी बात कहे। तो इस तरह घर के माहौल के अंदर ऐसे मरहले में ख़ास तौर पर बदकलामी नहीं होनी चाहिए। बसा औक़ात मियाँ बीवी के दरमियान कोई बात हो जाती है, घर के माहौल के अंदर दीगर जो रिश्ते हैं कोई इस तरह की बात करते हैं, तो इन चीज़ों का बड़ा ख्याल रखना चाहिए। इससे होने वाली औलाद पर इसके गहरे असरात होते हैं कि घर का माहौल किस तरह का था। तो लिहाजा इसलिए ज़रूरी है अल्लाह जल्ला शानहु का ज़िक्र, तस्बीह, दुआ और आने वाले उस रूह के लिए दुआएं की जाएं कि या अल्लाह इसको नेक और साले बनाना। और फिर जब बच्चे की विलादत हो जाती है तो उसके बाद फिर मसनून आमाल हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सिलसिले में हमारी बहुत ज़्यादा रहनुमाई फरमाई है। हम कुर्बान जाएँ अपने आका जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर कि ज़िंदगी का कोई भी ऐसा लम्हा नहीं है, एक इंसान की ज़िंदगी का, कोई भी इंसान की ज़िंदगी का, मुसलमान तो बड़ा मालामाल है इस एतबार से, मुसलमान तो अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की
तालीमात को जब देखता है तो यकीन जानिए हर लम्हे के लिए मुसलमान के लिए अल्लाह जल्ला शानहू ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए रहनुमाई फरमाई है। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजमूई तौर पर तमाम इंसानों को अच्छा निज़ाम दिया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे की विलादत के साथ ही जनाबे सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उनके कान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ान दी। अबू दाऊद और तिर्मिज़ी की रवायत है कि जनाब सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जब पैदाइश हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सीधे कान में आज़ान दी और बाएं तरफ कान में इकामत कही। आज़ान और इकामत ये बिल्कुल ऐसे मौका पर जबकि उसकी कोई शऊरी हालत नहीं है बच्चे की और उसके लाशऊर में अल्लाह जल्ला शानहू की किबरियाई बिठा देना, ये एक मुसलमान घराने की और मुसलमान बच्चे की इलामत है कि उस वक्त उसको अल्लाह जल्ला शानहू की वहदानियत, अल्लाह जल्ला शानहू की तकबीर और कामयाबी के रास्ते उसके लाशऊर में बिठा दिए जाए। उसे उस वक्त बता दिया जाए कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, पहले अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह। इस तरफ आओ, ये अल्लाह जल्ला शानहू के सामने झुक जाने में ही एक इंसान की कामयाबी है जो अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार करते हुए उसकी तकबीर को बुलंद करते हुए उसके सामने जो झुक जाता है दरअसल वही कामयाब है। तो ये उसके लाशऊर में ये सदा बिठा दी जाती है और इस सदा की इतनी बरकतें हैं इस सदा की कि ये सदा जब बुलंद होती है तो फिर बुलंद करने वाला कौन है, कैसा है, कहाँ से कर रहा है, उसकी अपनी आवाज़ तो ज़ाहिर है यहीं तक महदूद रहेगी जितनी उसके अंदर हिम्मत है, लेकिन उसे कहाँ कहाँ तक किस अंदाज़ में पहुँचाने वाली ज़ात वो अल्लाह जल्ला शानहू की है कि जब उसके नाम की सदा लगाई जाती है तो वो फिर उसमें बड़ी बुलंदी और बड़ी अल्लाह जल्ला शानहू उसमें वसअत अता फरमा देते हैं कि जनाब सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब बैतुल्ला बन तामीर किया तो फरमाया वअज़्ज़िन फ़िन्नास, वअज़्ज़िन, आप अज़ान दे दीजिए, आप आवाज़ लगा दीजिए, लोगों को हज की तरफ बुलाइए। तो उस वक्त उस शहरा में जहाँ एक छोटा सा कमरा बना दिया है दो बाप बेटे ने और देखने वाले भी कहते थे कि ये यहाँ क्या बना रहे हैं, और बना देने के बाद अल्लाह जल्ला शानहू की तरफ से हुक्म हुआ कि अब लोगों के अंदर आवाज़ बुलंद कर दीजिए, सदा लगा दीजिए, तो कोई सुनने वाला नहीं था। लेकिन आज देखिए कि इस कोविड के ज़माने में जो लोग वहाँ नहीं पहुँच पा रहे उनके दिलों पर और उनकी अंदर की हालत क्या है, और जो वहाँ जाते थे दुनिया के कोने कोने से जिनके पास वसाइल हैं या नहीं हैं, पूरा साल अपनी बल्कि पूरी पूरी ज़िंदगी प्लान करते हुए, अभी बिल्कुल आते हुए ही हमारे घर में एक मेहमान खातून आई हुई हैं, मुझे कहने लगी कि मेरे लिए दुआ करना कि अल्लाह ताला मुझे अपने घर की ज़्यारत करवा दें। अब हम अपने सारी जिम्मेदारियों से फारिग हो चुके हैं, वैसे तो ये तसव्वुर भी ठीक नहीं कि अपनी सारी जिम्मेदारियों से फारिग होने के बाद हज बैतुल्ला के लिए, बल्कि वो अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल जब अल्लाह ताला ये इस्तेदाद नसीब फरमा दें तो फौरन ही प्लानिंग होनी चाहिए हमारी। तो बहरहाल तरबियत औलाद के हवाले से इस्लाम ने पूरा एक निज़ाम दिया है, अल्लाह ताला हमें उसको समझते हुए उसको अपनाने की तौफीक नसीब फरमाए। इसके बाद की चीज़ें इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसके बाद जब मौका मिला बयान की जाएंगी, अल्लाह ताला कबूल फरमाए और हम सबको अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिमन तक़द्दस बिसिफातिहिल उलिया, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लिजलाल वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक, रज़ीना बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लाम दीना وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، الحمد لمن تقدس بصفاته العليا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول في الورى، محمود المقام عند الله أسوة عمدة كافة، أما بعد، عباد الله، من رزق المال والولد فقد رزق خيرا عظيما، ومن شكر الله على نعمته زاده منها وكان الله شاكرا عليما، قال الله تعالى فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا
ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ومن وقار الله تعالى القيام بحقوق هذه النعمة لأنه عن ذلك يكون مسؤولا صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال الرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته والمراد راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل فغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها واجملوا في الطلب وتوكلوا فإن الله يحب المتوكلين وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم كريم ملك بر رؤوف الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارض عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعًا مرحومًا واجعل تفرقنا من بعده تفرقًا معصومًا ولا تدع فينا ولا معنا شقيًا ولا محرومًا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم وحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق واكسر شوكة الظالمين واكتب السلام والأمن لعبادك أجمعين اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك بك نستجير وبرحمتك نستغيث ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى من ذلك ولا أكثر وأصلح لنا شأننا كله يا مصلح شأن الصالحين اللهم ربنا احفظ أوطاننا وأنزل علينا من بركات السماء والأرض وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا وكل أرزاقنا يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات تعادلوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله تعالى ولذكر الله تعالى أولى وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.